राम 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 हरे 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 राम। अर्जुन के रोम रोम से ये कीर्तन निकलता था। हरे राम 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 हरे हरे राम राम हरे हरे। अभी तक हमको यही नहीं पता कि भगवान अर्जुन को इतना क्यों चाहते थे, क्योंकि अर्जुन भगवान के बहुत भक्त थे। जब वो सोते थे ना तो सोते समय उनका रोम रोम खिल उठता था कीर्तन में, और उनके रोम रोम से आवाज आती थी, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे। अब ये दृश्य रुक्मणी जी ने देखा तो रुक्मणी जी को इतना मधुर लगा यह कीर्तन कि रुक्मणी जी ताली बजाने लगी। हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे। बहुत देर हो गई, 5 मिनट हो गए, भगवान बैठे हैं भोजन पे। सत्यभामा जी से कहा, सुनो रुक्मणी जी कब से गई हैं अर्जुन को जगाने के लिए, अभी तक वापस नहीं आई। सत्यभामा जी पहुंच गई। अब देखा अर्जुन कीर्तन कर रहे हैं, रुक्मणी जी ताली बजा रही। तो सत्यभामा जी ने नृत्य करना प्रारंभ कर दिया। हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे। सज्जनों, सत्यभामा जी नाच रही हैं, रुक्मणी जी ताली बजा रही हैं, अर्जुन कीर्तन कर रहे हैं। जो रानी जाए वही कीर्तन करने लगे, जो भी जाए। जबकि अर्जुन सो रहे हैं अभी। जब कोई नहीं